अपने ओहदे का पास रखें अपने मनसब का ख्याल रखें जिस जगह आप मौजूद हैं आपकी जिम्मेदारी है मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर बंदा तुम में से निगरान है और जो उसकी रियाया है उसके बारे में उसने जवाब देना है कभी भी बदियामती ना करें हम लोगों का पहले एतमाद हासिल करते हैं फिर उस एतमाद को ठेस पहुंचाते हैं उसका नुकसान पता क्या होता है दुनिया में सबसे कमजोर शख्स वो होता है जिस पर कोई एतबार नहीं करता जिसका एतमाद जाया हो जाए वो आदमी बिखर जाता है कभी भी धोखा दही की पॉलिसी ना बनाए हम लोगों से मुफादात लेने के लिए अपने रवैये मीठे करते हैं और जब काम निकल जाता है फिर हमारे रवैये बदल जाते हैं ये धोखा है ये बदती है इसको अल्लाह रसूल ने पसंद नहीं किया मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसमें तीन बातें पाई जाए वो तो मुनाफिक है अगर वाले माँ कहते हैं यहाँ मुनाफा के इतकादी मुराद नहीं मुनाफ़ अमली मुराद है लेकिन नहीं फरमाया मुनाफिक है यारसूल्ला या कौन फरमाया वो बंदा जब बात करे तो झूठ बोले जब वादा करे तो मुखालफत करे जब अमानत रखी जाए तो बदती करे ये तो बंदा मुनाफिक है अब नूर अल्मा ने लिखा है फरमाते महमूद गजनबी का दौर था तो एक आदमी महमूद गजनबी के पास ना अपना केस लेके आया मुद्दई बन के आया उसने कहा बादशाह मेरा केस बड़ा निराला है बादशाह सलामत ने कहा वो किस तरह कहने लगा ये मेरे पास एक थैली है मैं ना सफर पे जाने लगा तो ये थैली पूरी हीरों की भरी हुई थी उस तो इलाके के जो काजी साहब है ना मैं जाती दफा ये मैं कहीं सफर पे जा रहा था तो मैं उनके पास छोड़ गया कि रास्ता लंबा है कहीं कोई मुझसे छीन ना ले हीरों की भरी हुई थी कुछ दिनों के बाद मैं वापस आया हूं काजी साहब ने मुझे थैली वापस की है तो इसमें हीरों की बजाय खोटे सिक्के निकले अब मैंने काजी साहब से कहा है तो काजी साहब तो मेरे गिरेबान तक आते हैं वो कहते हैं बता कहीं से फटी है खुली है वो जिस तरह टांके लगा के तूने सी थी उसी तरह लगे हुए हैं कि नहीं तो लगे भी बिल्कुल उसी तरह है ना फटी है ना खुली है अब मैं लुट गया हूं मेरी कुल उम्र की कमाई जाया हो गई खोटे सिक्के कहा और हीरे कहा तो मेहरबानी करें और आप की बारगाह में अल्लाह रसूल के नाम पर अलफ देता हूं कि मैं हूं बिल्कुल सच्चा माहमूद गजन भी कहने लगे तू जा थैली छोड़ जा और जब मैं तुझे बुलाऊंगा फिर दोबारा आना शख्स चला गया महमूद गजन भी उठे दरबार बर्खास्त किया लोगों से कहने लगे चले जाओ मैं तीन दिन के लिए सैर करने जा रहा हूँ तीन दिन के बाद लौटूंगा अकेले जब रह गए ना महमूद दरबार में तो महबूब ने छुरी मंगाई और जिस तख्त पे बैठते थे वहां गद्दा बिछा हुआ था ये गद्दा पड़ा ना वो गद्दा बिछा हुआ था महमूद ने छुरी के साथ उसको तो फाड़ डाला और छुरी जेब में रखी निकल गए कहने लगे मेरे बाद कोई मेरे दरबार वाले अहाते में दाखिल ना हो मामूद चले गए अब वो सफाई करने वाला जब आया ना उसने आके देखा तो गद्दा तो फटा हुआ है उसने शोर डाल दिया पहरेदार भी आ गए साहब भी आ गए साहब उसने कहा वो खुदा के बंदो उसका गद्दा फट गया है वो तो मार डालेगा उसने कहा था सिवाय सफाई और निगरानी वाले के दूसरा आए कोई ना और यहां आया भी कोई नहीं पहले दिन ही फटा हुआ तो लटका देगा सबको क्या करें शोर हो गया सारे दरबार के मुलाजिम इन इकट्ठे हो गए एक बंदा बोला करने लगा फिक्र ना करो मैं कैसे बंदे को जानता हूं इस तरह सीएगा कि जिसने फाड़ा होगा उसे भी पता नहीं चलेगा कहां से फटा था ऐसा बेहतरीन रफू करेगा कि पता भी उसने कहा यार हम सारे एक एक महीने की तनख्वाह देते तू बंदा बुला वो बुला लिया उसको उसका नाम मोहम्मद रफू कर था वो आया उसको गद्दा दिखाया उसका यार इस तरह सीना पता ना चले उसने कहा फिक्र ही ना करो मैं बड़ा कारीगर हूं बड़े बड़े कारीगर लोग नहीं हमारे मुल्क में पाए जाते कोई निशान छोड़ते हैं पीछे बड़े कारीगर या पैसे होने चाहिए बड़े बड़े कारीगर बंदे आप यकीन करें ऐसा ऐसा फलसफा ये उमरा इबादत है ना सरकार दो आलम सल्म की बारगाह की हाजरी बड़ी नेमत है ना तो सऊदी गवर्नमेंट ने पाबंदी लगा दी खैर उनकी भी ज्यादा है इस तरह की पाबंदियां शरीयत इस्लामिया में जायज नहीं अल्लाह के घर मुसलमान जब चाहे जा सकता है लेकिन वो कहते हैं जी दो हजार रेहाल दे जिसने दो साल बाद भी, आना है। उन्होंने बंदी तो जंटों ने भी खास एक साल से जनाबार तो करना करना नहीं पासपोर्ट नवा बनवा लो गुंजाश है, नहीं, हर का है। तो मैंने कहा यार अब उमरा करने जाते वक्त भी बंदा धोखा दे के जाए अल्लाह के घर जाते वक्त भी इस तरह की हरकत करे क्या हाल हो गया हर चीज का लोगों ने हल निकाल लिया हर चीज का लोगों ने स्टाइल बना ली ऐसा ना करें यह दुरुस्त नहीं आहद रफू कर फाड़ने वाले को भी पता नहीं उनका पैसे ले यार तू सी दे उसने सी दी अगले के बिछा दिया गद्दा तीसरे दिन बादशाह सलामत आए आके पहली नजर गद्दे पे डाली उसने बुलाया सब मुलाजिम इन को कहा किसने जनाब क्या हुआ कहा ये फटा हुआ था किसने कहा नहीं फटा ही नहीं वो कहने लगे बात मैं खुद फाड़ के गया था तो बताओ सही सिया किसने है कहा जनाब आप फाड़ के गए थे तो बताया क्यों नहीं फरमाने लगे इसीलिए तो बताया नहीं था कि तुम खुद तहकी कर लो बुलाओ बताओ सिया किसने है तो बुला लिया अहमद आ गया उसको जब बुला के सामने बादशाह खड़ा किया कहा भाई तूने सिया है कहने लगा हजूर आपके सारे मुलाजम कट्ठे होके आए थे मेरी गलती कोई नहीं कहा नहीं यार तू बड़ा कारीगर है मैंने अपने हाथ से फाड़ा था पर मुझे भी नहीं पता चल रहा कहां से पटा था अच्छा ये बता ये थैली जो है ये भी तूने सी थी उसने कहा जी आपके खादम का ही कारनामा है वो फलाने इलाके के काजी साहब आए थे इसमें से हीरे निकाल के तो खोटे सिक्के भरे थे तो मुझे भी थोड़ा सा हिस्सा मिला था मामूद ने सारे गवाह भी इकट्ठे कर लिए सबूत भी इकट्ठे कर लिए फिर काजी को बुलाया पहले सारे सबूत और गवाह केस हल कर लिया फिर हमारे यहां ये हाल होता है कि मुदई दो तीन हफ्ते के बाद खुद ही हाथ बांध जाता है कहीं मेरी जान छो मुझे पड़ो भावे ना पढ़ो वो कहता है मुझे माफी दो मैं रहा जुलम है ना जुलम ज्यादती है कि जो बेचारा इतने सवाल मुजरम से नहीं होते जितने मुदई से होते यकीन करें। इतने सवाल बेचारा हफ जाता है ये तरीका दुरुस्त नहीं एक लुट गया और दूसरा तरह तरह के सवालों के जवाब देता फिर बेचारा सारे सबूत इकट्ठे करके कादी साहब को बुलाया तन्हाई में लाके मोहम्मद गजनबी ने कहा कादी साहब आपसे गलती हो गई गरीब आदमी था वो लुट गया है उसने तो बड़ी मुश्किल से कुछ हीरे जमा किए थे और उसकी कुल कायनात थी तो आप उसका माल उसे दे दे, दे बात काजी साहब कहने लगे आप मुझ पे इल्जाम लगा रहे सवाल ही नहीं पैदा होता आप मेरी दाढ़ी देखें आप मेरा एजाज देखें दुनिया जानती है मैं इस तक का। काजी साहब इंसान भूल ही जाता है बंदा भूल जाता है गलती होगी माल ने का नहीं सबक मैं तनाई में पूछ रहा हूं मैं उस वक्त पूछ रहा हूं जब दूसरा मौजूद कोई नहीं आज तौबा कर ले मैं कुछ नहीं कहूँगा तू मेरी जुबान पे एतबार कर तुझे पता है मैं जो कहता हूं उस पर अमल भी करता हूं बाज आ जा पर काजी ने कहा नहीं मेरी गलती कोई नहीं मामूद ने फिर भरे दरबार में बुला लिया में मोहलत के दिनों में जो तोबा कर ले वो बच जाते हैं लेकिन लोग रसवानियों के दिनों में फिर वापस लौटते हैं अगला घर देख के फिर हालात और तरह के हो चुके होते हैं जब भरे दरबार में काजी को बुलाया भाई तू मानता है कि नहीं उसने कहा नहीं तो कहा बुलाओ महमद रफूगर को जब महम्मद रफू घर आया तो बूढ़े काजी की टांगे कांपने लगी जुमले टूटने लगे लफज जमीन पर गिरने लगे बात सही नहीं होती जुबान लड़खड़ाने लगी मामूद कहने लगे काजी मैंने तुझे कहा था वहां मान जा बात, अब भरे दरबार में बोल तो जब काजी साहब की गर्दन खुद ब खुद झोंक गई तो दुनिया समझ गई कल जा मेरे दरबार से मामूद बोले निकल जा इतनी तुझे इज्जत दी इतनी बड़ी तनख्वाह दी काजी बनाया और ये थोड़ी सी रकम के लिए थोड़ी सी रकम के लिए तो बदयानत हो गया चल चला जा निकल काजी दरबार से निकला तो लोग लानतें बरसाने लगे कल जो दुकानें छोड़ के सलूट करने आते थे वो कहने लगे इसकी उम्र देखो इसके काम देखो देखो इसने क्या किया घर गया बच्चे जिनके लिए पाप कमाया था जिन्ना तू पाप कमाए हूं कितने नहीं हो तेरे घर दे वो बच्चे कहने लगे अब्बा जी हम तो स्कूल मदरसा जाने के काबल नहीं रहे उम्मीद थी कि बीवी साथ देगी वो कहने लगी मैं मेके कैसे जाऊंगी गली की औरतें तरह तरह की बातें बनाती हैं और भाई कामयाबियों के बड़े सरबराह होते हैं कोई कामयाब हो जाए तो सारे कहते हैं मेरी सपोर्ट से हुआ है नाकामियां हमेशा यतीम होती हैं नाकामियों का कोई सरबराह नहीं होता जब तक तो काजी था तो बड़े बात थी हर बंदा कहता था रिश्तेदार है रुसवाई हो गई तो वो तेरी या संगे मलामत की चुभन कौन पहुंचा है मेरे दर्द की गहराई तक दौरे शोहरत में तो यारों ने किया याद बहुत साथ आया ना कोई कूचे तक और मियाँ सब कहने लगे सारी उम्र याटा गुद्द है मैं लखा कीते नहीं पेड़े अब वक़्त आया इतने मोहम्मद बख्शा कोई नहीं बैठा नेड़े हालात ही बदल गए काजी खामोशी से अंदर चला गया अपनी रसवाई समेट के बिस्तर पे लेटा न रोटी की भूख लगी न पानी की प्यास लगी न नींद आई सारी रात तड़पता रहा। सवेरे घर वालों ने दरवाजा खोला तो रूह प्रवास कर गई थी दुनिया छोड़ गई हजरत अबू नूर रहमा बोले फरमाने लगे याद रखो कभी बद्यांती ना करना कभी ये तो महमूद गजनवी की अदालत थी कयामत में रब करीम की अदालत लगेगी और फरमाया वहां तो गवाही देने वाला अहमद रफू घर था कयामत में तो तुम्हारे अपने हाथ पैर गवाहियां देंगे हमारा अपना वजूद गवाही देगा और फरमाया यहां तो लानते दुनियादार बरसाते थे वहां फरिश्ते होंगे और काजी को तो मौत आ गई थी कयामत में तो दोबारा मौत भी कोई नहीं आएगी वहां तो रहना है और सहना इतनी है बदयानती माशरे में इतनी बदती हर जगह उस उस माशरे का भी कुछ बनेगा जहां दवाई भी खालस ना मिले दवाई में भी बदती हो लोग अपने बच्चे को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ाने के लिए गरीबों के बच्चों के रगों में जो दवाई उतारे वो भी दो नंबर इतना बड़ा भी को बदयान मुआसरा होता है कि लोग यहां तक धंधा करें यहां तक कि लोग लोगों की जिंदगियों से खेल जाए और हमें एहसास तक ना हो कि कोई मर जाएगा कोई डूब जाएगा क्या बनेगा और जिसने वो रजिस्टर की दवाई की उसने दो चार लाख रुपया लिया और उसने ये नहीं सोचा कितने इंसान मेरी वजह से मरेंगे कतल सिर्फ ये तो नहीं होता गोली मार के मार देना लोगों की जिंदगियों से लोग खेल जाते हैं लोग तबाही कर जाते हैं लेकिन बदती से बाज नहीं आते मेरे रसूल पाक अलैहिस्सलाम के गुलामों नबी पाक वसल्लम ने जरा सी बदयानती और सहाबा का यह मिजाज था इतनी सी भी कभी उनसे गलती होती तो तड़प